the last lecture, we had discussed about the Fortfield rules, right? We had also discussed the power rule. And in this lecture today, we are going to discuss three things. One is some basic formulas which we have to remember, all right? Second is when two functions are multiplied, then how to find its derivative. And third is when the two functions are divided, right? They're in division, then how to find their derivative, okay? So you have to remember some important formulas. So some important formulas, okay, which you have to remember, all right? Okay, so first of all, we will take derivatives of trigonometric functions. So derivatives of trigonometric functions, all right? So first of all, derivative of sine x. Derivative of sine x. So we have to remember that it is cos x. You have to memorize it. Okay, ye kaise derive hota hai? That is discussed in mathematics, alright? But for physics, we need not know ki wo derive kaise hota hai. We just need to know ki wo kitna hota hai. Okay? And then derivative of cos x, that is minus sine x. Derivative of tan x is sec square x. So we have to memorize this. Okay, apart from this, derivative of cot x is minus cos x square x. So where there is tan, it is sec square x, and cot, it's cos x square x, okay? And derivative of sec x is sec x tan x. It's a product, sec x into tan x, okay? And derivative of cosec x, it is minus cosec x cot x. So you have to memorize this as simple. Where there is tan, there is sec, cot, cosec, tan, sec, cosec, cot, cosec. Okay, so you have to memorize this. So derivative of sine x is cos x, derivative of cos x is minus sine x, derivative of tan x is sec square x, derivative of cot x is minus cosec square x, derivative of sec x is sec x tan x, derivative of cosec x is minus cosec x cot x. Alright, so you have to remember this. Please note down this. Okay, there are two more important formulas which you have to remember. Okay, so exponential, okay, let's talk about exponential function. So exponential function, so e raised to x, derivative of e raised to x is e raised to x. So this is the only function, this is the only function in which even after taking the derivative, the function does not change. It remains as it is. Okay, as it is, it remains like that. So it does not change. Okay. So this is exponential function. And then we have the logarithmic function. So logarithmic function. Okay. So if you want to find derivative of ln x, that is 1 by x. So you have to memorize this. Okay. Now what is ln x? Ln x is log x to the base e. This is called as natural log. This is called as natural log, alright? So ln x is log x to the base e. It's called a natural log. So whenever you have ln x, the derivative will be 1 by x, okay? Now the next question is, sir, if the base is not e, this is e. If the base is not e, it is some a, then what is the derivative?
then what is the derivative? So we will discuss this question. Okay, if the base is e, that is ln x natural log, then it is 1 by x. But otherwise, if the base is some other constant, right, a, where a is not equal to 1, okay. So a is not equal to 1 or a ka kya values hai, that will be discussed in mathematics. We will not discuss it here. We'll just see ki iska derivative kya hoga. Okay, so please note down this. I'll tell you what will be its derivative. Okay. So now let us discuss ki agar base is not e but base is a, to derivative kya hoga. Okay. So for this, first we'll try to understand one thing. Right, one concept. तो लॉगरिथम में क्या होता है, जैसे मानिए आपके पास है log b टू द बेस a, ओके, सो दिस इज एक्चुअली यू नो दिस कैन बी रिटन एज log b टू द बेस c डिवाइड बाय log b a टू द बेस c. ये फॉर्मूला होता है log का, दिस इज वी कैन राइट इट लाइक दिस. यू कैन टेक सम अदर बेस, राइट, you can write log b to the base a as log b to the base c and log a to the base c. So this is same as this or this is same as this. Okay. So similarly, what we can do is we can write log x to the base a as log x to the base e and log a to the base e. Okay. So this is same as this. Now if you want to find derivative of this term, that is log x to the base a, this will be same as, you know, derivative of this is what, this is ln x. Now this is ln x, right, this is ln x, so you can write ln x, and this is ln a, this is ln a. Okay, so you can write this is same as derivative of ln x by ln a. Now this ln a is a constant, right, and we know that constants must be taken out of the derivative. So 1 by ln a will be taken out, and what will remain is derivative of ln x. Okay, so the answer will be, because derivative of ln x hame pata hai, that is 1 by x, right, aur bataya tha aapko. Derivative of ln x is 1 by x. तो यहाँ से जो आंसर आएगा, यानी derivative of log x to the base a जो आएगा, वो आएगा, इसका हो जाएगा 1 by x, तो वो हो जाएगा 1 by x ln a, ये हो जाएगा आंसर, ठीक है? एक बार फिर से मैं आपको explain कर देता हूँ यहाँ से कि log b to the base a can be written as log b to the base c log a to the base c, b a c. ये इसका फॉर्मूला है, ठीक है? तो यहाँ पे log x to the base a can be written as log x to the base e, we have taken a new base, and log a also to the base e. Now this is ln x, natural log x, this is natural log a. Okay, whenever the base is e, that is called as natural log. Okay. So if I want to find derivative of this, so in place of this, I'll write this. So I've written this ln x by ln a. Now ln a is a constant. I'll take it out. ये बाहर आएगा. Whenever a constant is multiplied with a function, right, we have discussed this, whenever a constant is multiplied with a function, then while taking its derivative, c will come out, constant will come out, and this will be derivative of f of x, right, we have already discussed this rule. So similarly here, ln a, 1 by ln a will come out, and ln x will remain inside, it will be derivative of ln x, okay, and derivative of ln x is 1 by x, so 1 by x ln a, that's the answer for this, okay. So we have discussed some formula here, right, which you can memorize, all right, and now we will discuss the product rule. Now we are going to discuss the product rule. So students, now we are going to discuss the product rule, okay. So suppose, you know, we have two functions multiplying, let us say I have, you know, f of x multiplied with g of x. Two functions, there are two different functions multiplied, all right, and let us say I call it as some h of x, okay, so this is the first function, this is the first function, this is the
second function. These two functions are multiplied. And I have been asked to find out the derivative of this h of x. So that will be derivative of f of x multiplied with g of x. तो इसका एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, वो हमें याद रखना है. इसका फॉर्मूला होता है फर्स्ट फंक्शन, राइट, फर्स्ट फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड फंक्शन. फर्स्ट फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड फंक्शन प्लस सेकेंड फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन. वेरी सिंपल, ठीक है. ये फॉर्मूला कहां से आया ये हमने डिस्कस कर रहे हैं, बिकॉज ये डिस्कस होगा मैथमेटिक्स में, राइट. जो लोग मैथ्स लिए, जो पूरा डेरिवेटिव्स पढ़ने वाले हैं, ये सिर्फ फिजिक्स में आपको यूटिलाइज करने के लिए फॉर्मूला याद रखना है. तो क्या है ये अगर दो फंक्शन मल्टीप्लाइड है, एफ ऑफ एक्स इज मल्टीप्लाइड विद जी ऑफ एक्स, राइट, देन द डेरिवेटिव ऑफ दिस विल बी एफ ऑफ एक्स इंटू डेरिवेटिव ऑफ डी बाई डी एक्स ऑफ सेकेंड फंक्शन प्लस सेकेंड फंक्शन इंटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन. ओके, इसको हम लोग इस तरह भी याद रखते हैं, इसको हम लोग कहते हैं यूवी रूल. क्या कहते हैं? यूवी रूल, ठीक है. अगर हमें डेरिवेटिव निकालना है यूवी का, यू इज द फर्स्ट फंक्शन, ये हो गया यू और ये हो गया वी, ठीक है, यूवी. तो अगर हमें ऐसे दो फंक्शंस, यू इज द फंक्शन ऑफ एक्स, वी इज ऑल्सो फंक्शन ऑफ एक्स, तो अगर हमें ऐसे सिचुएशन में डेरिवेटिव निकालना है तो इसका फॉर्मूला होगा यू इंटू, मतलब ऐसे याद कर सकते हैं आप, यू डी वी प्लस वी डी यू, फर्स्ट फंक्शन इंटू डेरीवेटिव ऑफ सेकेंड प्लस सेकेंड इंटू डेरीवेटिव ऑफ फर्स्ट. तो ये इसको और भी एक आसान छोटा तरीका याद करने का, यू डी वी प्लस वी डी, ठीक है. बट अगर आपको ये समझ में आया तो दैट्स वेरी गुड. इट्स वेरी सिंपल, पहला फंक्शन को एज इट इज लिखना है, पहले फंक्शन को एज इट इज और दूसरे का डेरीवेटिव, दोनों का प्रोडक्ट, प्लस सेकेंड फंक्शन एज इट इज और फर्स्ट फंक्शन का डेरीवेटिव और उसका प्रोडक्ट. यानी fx into dy dx of gx plus gx into dy dx of fx. This is called as product rule, ठीक है? तो आप ये लिख लीजिए, इसको नोट डाउन कर लीजिए और इसको याद कर लीजिए, ठीक है. यू शुड मेमोराइज दिस, यू मस्ट मेमोराइज दिस. ऑलराइट, तो वी विल टेक सम एग्जांपल्स ऑन दिस, तो आपको और क्लियर हो जाएगा. तो लेट अस स्टार्ट विद सम एग्जांपल्स. ओके, तो लेते हैं फर्स्ट एग्जाम्पल, यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर वन. तो मान लीजिए आपके पास जो फंक्शन है वो दिया है आपको साइन एक्स इंटू कॉस एक्स, ये दिया है साइन एक्स इंटू कॉस एक्स, ऐसा फंक्शन है साइन एक्स मल्टीप्लाइड विद कॉस एक्स. और आपसे बोला गया है कि फाइंड व्हाट, फाइंड डी वाई बाई डी एक्स, कि डी वाई बाई डी एक्स फाइंड करना है. ओके, ठीक है. तो आप किसी को भी ले सकते हो, इसको फर्स्ट फंक्शन ले लो, इसको सेकेंड फंक्शन, ठीक है. तो dy by dx क्या होगा, वो होगा फर्स्ट फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड फंक्शन प्लस सेकेंड फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन. समझ में आ रहा है? फर्स्ट फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड फंक्शन प्लस सेकेंड फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन, दैट्स ऑल. ओके, तो ये हो जाएगा साइन एक्स, कॉस एक्स का डेरिवेटिव बताया था आपको माइनस साइन एक्स होता है, प्लस कॉस एक्स इनटू डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स होता है कॉस एक्स, राइट. वो जो आपको मैंने फॉर्मूले का लिस्ट दिया था उसमें आप देख सकते हैं. तो ये हो गया माइनस साइन स्क्वायर एक्स, साइन इंटू साइन, साइन स्क्वायर, और ये हो गया कॉस इंटू कॉस, कॉस स्क्वायर एक्स. तो ये आ गया, तो ये हो गया, दिस इज द फॉर्मूला. ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा. ऑलराइट, तो इस तरह से करना है, दैट्स वेरी सिंपल. ऑलराइट, ओके, इसको नोट डाउन कर लीजिए. देन लेट अस टेक अनदर क्वेश्चन, ठीक है. तो दूसरा क्वेश्चन लेते हैं. मान लीजिए दूसरा क्वेश्चन जो है वो इस तरह से, साइन एक्स इंटू एक्स स्क्वायर, साइन एक्स इंटू एक्स स्क्वायर या एक्स क्यूब ले लो, ठीक है. दो फंक्शन हो गए, एक हो गया साइन एक्स, एक हो गया एक्स क्यूब, दो अलग अलग फंक्शन है, ठीक है. ओके, समझ में आप लोगों? तो दो फंक्शन है यहाँ पे, ठीक है. आप इसको ऐसा नहीं लिख सकते, यू कैन नॉट से सर ये x और x क्यूब हो जाएगा साइन x4, ये गलत है, ऐसा नहीं होगा.
ये x जो है साइन के अंदर है, ये x जो है वो साइन के अंदर है, ठीक है, और वो x क्यूब साइन के बाहर है, इसको हम मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, ऑलराइट, तो दिस इज रॉन्ग, ओके, ये एब्सोल्युटली रॉन्ग है. तो यहाँ पे ये फर्स्ट फंक्शन है, सेकंड फंक्शन, ऑलराइट, सो लेट अस स्टार्ट, वी हैव टू फाइंड द डेरिवेटिव. सो फर्स्ट फंक्शन, यू कैन ट्राई योरसेल्फ, यू कैन पॉज द वीडियो एंड ट्राई योरसेल्फ. Okay, so first function into derivative of second function, d by dx of second function plus second function into derivative of first function. Isn't it simple? Yes, it's very simple. First into derivative of second plus second into derivative of first. That's all, right? To work kar sakte hain. So you will have sin x. Yahan pe x cube ka derivative nikalne ke liye you have to use the power rule. राइट, सो दिस इज एक्स रेज टू एन, तो वो हो जाएगा एन इंटू एक्स रेज टू एन माइनस वन. राइट, आई होप आप लोगों ने अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया होगा. एंड दिस इज प्लस एक्स क्यूब और डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स इज कॉस एक्स. तो कुल मिला के आंसर आ गया, ये हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, तो थ्री एक्स स्क्वायर साइन एक्स, और ये हो गया एक्स क्यूब कॉस एक्स. ठीक है, ओके, दैट्स ऑल, ये इसका आंसर है. आप चाहो तो एक्स स्क्वायर कॉमन ले लो, राइट, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला. एक्स स्क्वायर थ्री साइन एक्स प्लस एक्स कॉस एक्स, तो ये कोई इतना जरूरत नहीं है ये स्टेप करने का, बट दिस इज द फाइनल आंसर. ऑलराइट, सो लेट अस टेक फ्यू मोर एग्जांपल्स. राइट, आप लोगों को बड़ा मजा आ रहा होगा, तो लेट अस टेक दिस एग्जांपल, वाई इज इक्वल टू ई रेज टू एक्स साइन एक्स, ई रेज टू एक्स साइन एक्स. ठीक है, आप वीडियो पॉज करके ट्राई करिए और मैं इसको सॉल्व करता हूँ आगे. तो फिर से हमें dy by dx फाइंड करना है, ओके, तो e raise to x sin x, तो इसका dy by dx निकालना है, क्या होगा, फिर से फर्स्ट फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ सेकंड प्लस सेकंड फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, तो ये हो जाएगा ex, डेरिवेटिव ऑफ sin x क्या होगा, cos x प्लस ये क्या है sin x, और डेरिवेटिव ऑफ e रेज टू x, जैसे मैंने बताया आपको कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन का डेरिवेटिव सेम रहेगा, तो वो हो जाएगा e रेज टू x. तो बस ये आंसर है. अब आप चाहो तो इसमें e रेज टू x कॉमन ले लो, तो अंदर बच जाएगा cos x प्लस sin x. तो दिस इज द आंसर फॉर दिस, एंड आई एम श्योर आपका भी आंसर यही आया होगा. राइट, यू मस्ट हैव गॉट द सेम आंसर बिकॉज ऑल ऑफ यू आर वेरी वेरी स्मार्ट स्टूडेंट्स. ओके, now please note down this and we will take another question. Let us take e raised to x cos x. चलिए अब आप ये try करिए, ठीक है, pause करिए, try करिए. तो that's very simple, e raised to x into derivative of क्या होगा यहाँ पे, sin की जगह cos, first function into derivative of second function plus second function into derivative of first function, that's all. तो e raised to x cos x का derivative क्या होगा, cos x का derivative होगा minus sin x, so minus sin x, और ये एज इट इज रहेगा क्योंकि इसका हम डेरिवेटिव नहीं फाइंड कर रहे हैं, और ई एक्स का डेरिवेटिव ई रेज टू एक्स, तो ई रेज टू एक्स, और अंदर क्या बचेगा अपने पास, अपने पास बचेगा माइनस साइन एक्स प्लस कॉस एक्स, ये इसका आंसर है. आई होप आपको समझ में आ रहा होगा. राइट, लेट अस टेक अनदर एग्जांपल, ई रेज टू एक्स एल एन एक्स, ई रेज टू एक्स एल एन एक्स लेते हैं. ठीक है, ट्राई करिए, यहाँ वीडियो को पॉज करिए एंड प्लीज ट्राई दिस क्वेश्चन. ऑलराइट, मीन वाइल आई सॉल्व दिस, ओके, तो ये बता दूं मैं, ठीक है, एंड आफ्टर दिस नोट इट डाउन. ओके, सो अब यहाँ पे आप देखो, दिस इज ई रेज टू एक्स एल एन एक्स, तो फर्स्ट फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ सेकंड फंक्शन, मतलब डी बाई डी एक्स ऑफ एल एन एक्स प्लस सेकंड फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन, मतलब डी बाई डी एक्स ऑफ ई रेज टू एक्स. ओके, सो ई रेज टू एक्स ऐसे कैसे रह जाएगा, डी बाई डी एक्स ऑफ एल एन एक्स हो जाएगा 1 बाई एक्स, 1 by x, right? अभी बताया था मैंने आपको ln x का डेरिवेटिव क्या होता है, 1 by x plus ln x as it is रह जाएगा, और इसका डेरिवेटिव हो जाएगा e raise to x. ठीक है, तो दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में कॉमन है e raise to x, तो ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा 1 by x plus ln x. समझ में आप लोगों, ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा. इस तरह से हमें करना है, ठीक है, आई एम श्योर आपको प्रोडक्ट रूल क्लियर हुआ होगा. तो एक और एक दो एग्जांपल और लेते हैं हम लोग, आप ये नोट डाउन कर लीजिए. ठीक है, लेट अस टेक फ्यू मोर एग्जांपल्स बिकॉज द कॉन्सेप्ट हैज टू रियली बी क्लियर, है ना. तो अब लेते हैं हम लोग एक्स क्यूब प्लस सेवन एक्स स्क्वायर,
ठीक है, 7x² इंटू tan x, तो ये अगला एग्जाम्पल। दो फंक्शन है, पहला फंक्शन है x³ + 7x² और ये दूसरा फंक्शन फर्स्ट एंड सेकेंड। सो लेट अस यूज द प्रोडक्ट रूल, ऑलराइट। सो dy/dx क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन इंटू डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड फंक्शन dy/dx ऑफ tan x प्लस सेकेंड फंक्शन इंटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन x³ + 7x². ओके, तो ये हो जाएगा x³ + 7x² बिकॉज इसका डेरिवेटिव नहीं निकालना है, इसका निकालना है। tan x का होगा sec²x, अभी मैंने आपको एक लिस्ट दिया था फॉर्मूला का, वो याद रख लीजिए, ठीक है, याद कर लीजिए। ये हो गया tan x एज इट इज आ जाएगा, राइट, ये दोनों एज इट इज आ गए क्योंकि इनका डेरिवेटिव नहीं निकालना है। अब इसका डेरिवेटिव निकालना है तो यहाँ पावर रूल लगेगा, तो x³ का हो जाएगा 3x² और 7x² का हो जाएगा 14x, ठीक है। ये मत पूछना सर ये कैसे हुआ, इस पर हमने काफी क्वेश्चन किए हैं, ठीक है, तो वो आप अच्छे से करिए, हर वीडियो को अच्छे से करिए, नोट बनाइए। तो ये 3x² कैसे हो गया, n इंटू x^n-1, ये कैसे हुआ, 2 आ जाएगा, 7 × 2 = 14, 2 × x^2 - 1 यानी x आएगा 14x, ठीक है, ओके। सो ये हो जाएगा इसका डेरिवेटिव। आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस, ठीक है। सो लेट मी रिमूव प्रोडक्ट दिस फ्रॉम हियर। सो इस तरह से जो है हमें प्रोडक्ट रूल करना है, ठीक है। नाउ वी विल टॉक अबाउट द डिवीजन रूल, ठीक है, कि डिवीजन रूल क्या होता है, ओके। सो लेट अस टॉक अबाउट दैट। सो यहां पे आई एम राइटिंग ओके, सो व्हाट इज डिवीजन रूल। सो अगर दो फंक्शंस है हमारे पास, लेट अस से वी हैव यू नो f(x) / g(x), ठीक है, इसको हम लोग u/v रूल कहते हैं, u/v रूल, ठीक है, डेरिवेटिव ऑफ u/v, ये फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन, तो इसका जो डेरिवेटिव होगा, डेरिवेटिव ऑफ दिस फंक्शन, सो डेरिवेटिव ऑफ f(x) / g(x) हो जाएगा, इसको याद करना पड़ेगा आपको। तो इसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दो पार्ट होंगे, ठीक है, तो डिनोमिनेटर में आएगा आपका सेकेंड फंक्शन का स्क्वायर यानी g(x) का होल स्क्वायर, ठीक है, और ऊपर आएगा सेकेंड फंक्शन इंटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन इज f(x) माइनस आएगा, ठीक है, माइनस फर्स्ट फंक्शन इंटू डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड फंक्शन। तो इसको ऐसा भी बोलते हैं, इस रूल को इसको बोलते हैं vdu - udv/v², ये ज्यादा इजी तरीका है इसको याद करने का। तो v इज द सेकेंड फंक्शन, u इज द फर्स्ट फंक्शन, सो सेकेंड फंक्शन इंटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट माइनस फर्स्ट इंटू डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड बाई सेकेंड का स्क्वायर, that is the formula, so you can memorize this vdu - udv/v², vdu - udv/v², ठीक है, इसको memorize कर लीजिए, नहीं तो ऐसे आप याद कर सकते हैं, second function का square नीचे आएगा, second function यहाँ उल्टा होता है, second function into derivative of first minus first into derivative of second और minus sign आता है। तो जब plus, जब वो आप product लेते हैं, हम लोग product rule लेते हैं, product rule में plus sign आता है और ये division rule में क्या sign आता है, minus sign आता है, alright, तो ये है product rule, ठीक है। तो हम लोग इसको यूज करेंगे और कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, प्लीज नोट डाउन दिस, ओके। तो आपने नोट डाउन कर लिया होगा, लेट्स टेक सम एग्जांपल्स। तो द फर्स्ट एग्जांपल फिर से हम लोग लेंगे sin x / cos x ले सकते हैं, ठीक है, लेट्स टेक द फर्स्ट एग्जांपल, दैट इज फंक्शन इज इक्वल टू sin x / cos x। तो आपको पता है sin x / cos x क्या होता है, वो tan x होता है, तो इसका डेरिवेटिव क्या आना चाहिए, इसका डेरिवेटिव आना चाहिए sec²x। तो लेट अस चेक आता है कि नहीं आता है डिवीजन रूल से, ठीक है, डिवीजन रूल से आता है नहीं आता है। तो लेट अस स्टार्ट dy/dx, राइट, दिस इज द फर्स्ट फंक्शन, दिस इज द सेकेंड फंक्शन u/v, इट्स वेरी सिंपल नाउ, vdu
VDU हो गया, VDU देखो VDU माइनस U DV हो गया UDV डिवाइड बाई V स्क्वायर, तो खत्म, वेरी सिंपल। ठीक है, तो ये हो गया cos x, डेरिवेटिव ऑफ sin x क्या हो गया, वो भी हो गया cos x और माइनस sin x, और ये क्या है cos x का डेरिवेटिव हो गया माइनस sin x डिवाइड बाय cos square x, तो ये हो जाएगा cos square x plus sin square x, cos square x plus sin square x डिवाइडेड बाय cos square x। आपको पता है cos square x plus sin square x 1 होता है, तो 1 by cos square x which is sec square x, तो ये आ गया। ठीक है, तो tan का डेरिवेटिव क्या होता है sec square x, तो मैंने आपको ये चीज बताया डिवीजन रूल से। ऑलराइट, चलिए तो इसको नोट डाउन कर लीजिए, लेट अस टेक फ्यू मोर एग्जांपल्स, राइट, देन ओनली वी कैन अंडरस्टैंड बेटर। ओके, तो आई विल ड्रॉप दिस। ओके, सो ये मैं यहां से हटा रहा हूं, लेट्स टेक द नेक्स्ट एग्जांपल। So VDU minus UDV by V square, VDU minus UDV by V square. So you have to memorize it like this. It's very simple. Just speak out 5 to 10 times and you can memorize it, right? Okay, so let's take the next example. This is example number 2. Example number 2. Okay. So let's take y is equal to, you know, e raised to x by sin x. Something like this. Okay. So this is the first function u and this is the second function v. So dy by dx kya hoga? वो होगा वी डी यू, वी डी यू माइनस यू डी वी डिवाइडेड बाय वी स्क्वायर एंड साइन स्क्वायर एक्स। ऑलराइट, सो नाउ दिस विल बी साइन एक्स, ई रेज टू एक्स का डेरिवेटिव हमें पता है ई रेज टू एक्स ही होता है, और साइन एक्स का डेरिवेटिव हमें पता है कॉस एक्स होता है डिवाइडेड बाई साइन स्क्वायर एक्स। सो ये इसका आंसर है। अब चाहो तो ई रेज टू एक्स कॉमन ले लो, तो ई रेज टू एक्स कॉमन हो गया और ये हो गया साइन एक्स माइनस कॉस एक्स डिवाइडेड बाई साइन स्क्वायर एक्स, कुछ भी कैंसिल नहीं होगा, दिस इज द आंसर। ठीक है, आप ये कैंसिल मत कर देना सर, एक साइन और साइन कैंसिल कर दें, वो नहीं होता है कि नहीं है, वैसा मत करना। ठीक है, तो ये इसका आंसर है। ओके, सो लेट अस टेक अनदर एग्जांपल नाउ, उसको नोट डाउन कर लीजिए आप। ठीक है, और आप बीच में वीडियो पॉज करके खुद से ट्राई करते रहिए, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, सो टुडे वी विल बी डिस्कसिंग अप टू दिस डिवीजन रूल, एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस चेन रूल, दैट्स रियली इंपॉर्टेंट चेन रूल, एंड देन वी विल डिस्कस सम एप्लीकेशंस। सो वी कैन स्टिल 3 मोर लेक्चर्स टू गो फॉर डेरिवेटिव्स, राइट? ओके, सो लेट अस टेक फ्यू मोर एग्जांपल हियर, द थर्ड एग्जांपल, एंड यू कैन ट्राई इट योरसेल्फ। Okay, suppose we have y is equal to x square plus 5x divided by, you know, let us say tan x. Okay, simple, this is u, this is v. So first of all, let's remind you, x square ka derivative kya hoga? X square ka. To wo hoga 2 into x raised to 2 minus 1, matlab 2x. Theek hai? Okay. 5x का डेरिवेटिव क्या होगा? अब अगर 5 कांस्टेंट है, जब भी कांस्टेंट मल्टीप्लाइड होता है तो वो डेरिवेटिव के बाहर लिया जाता है। जब भी कांस्टेंट अकेला होता है, सिंगल पीस, ठीक है, यानी एक टच, तो उसका डेरिवेटिव 0 होता है, बट जब मल्टीप्लाइड है तो उसको बाहर लेते हैं। तो ये 5 हो गया और ये x रेज टू 1 है, तो उसका डेरिवेटिव होगा 1 इंटू x रेज टू 1 माइनस 1, मतलब 5 इंटू 1, 5। ठीक है, ओके, चलो अब स्टार्ट करते हैं। तो ये इसका डेरिवेटिव हो जाएगा dy by dx is equal to v into du, so v into du यानी डेरिवेटिव ऑफ x square plus 5x माइनस udv, u क्या है x square plus 5x और dv मतलब डेरिवेटिव ऑफ tan x, ठीक है, डिवाइडेड बाई वी स्क्वायर मतलब टेन स्क्वायर एक्स। ओके, सो लेट्स राइट द आंसर। सो ये हो जाएगा टेन एक्स, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा टू एक्स प्लस फाइव,
राइट, इसलिए मैंने अलग से बताया है 2x और 5, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर प्लस 5x इंटू 10x का डेरिवेटिव क्या होगा sec स्क्वायर x, ठीक है, डिवाइडेड बाई tan स्क्वायर x। ये इसका आंसर है, राइट, ये इसका आंसर है, ठीक है, कुछ कॉमन है नहीं इसमें, सो वी विल नॉट टेक एनीथिंग कॉमन, राइट, सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस। इस तरह से करना है, तो हमने मल्टीप्लीकेशन और डिविजन देखा आज, आई एम श्योर आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस चेन रूल, टिल देन